आपने संजीव कपूर का नाम तो सुना ही होगा। क्या आप ये जानते हैं कि संजीव कपूर ने अपने करियर की शुरुआत मुंबई के सेंट्रल होटल में एक जूनियर एग्जीक्यूटिव लेवल से की थी। फिर उन्होंने 1992 में खाना खजाना नाम से एक टीवी शो टीवी पे होस्ट किया और ये शो 18 सालों तक चला। हर घर में इनका शो चलता था और उस समय उनका खाना खजाना टीवी शो सबसे पॉपुलर टीवी शो था, जिसका व्यू 500 मिलियन से भी ज़्यादा था। बाद में ये अपना लाइफस्टाइल शो भी लेके आए जिसका नाम था फूड फूड। उसके बाद ये दुनिया के रिचेस्ट शेफ भी बन गए। फिर इन्होंने अपनी एक कंपनी खोली वंडर शेफ नाम से, जिसने पहले ही साल 560 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था। और संजीव कपूर 40% के इन्वेस्टर है इस बिजनेस के अंदर। और इतना ही नहीं, इंडिया और अब्रॉड में उन्होंने बहुत सारे रेस्टोरेंट खोल के रखे हुए हैं। ऐसी सक्सेसफुल लोगों के बारे में जानने के लिए मुझे फॉलो करें।